हाय गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। सो बेसिकली अभी क्या हुआ, एक दो दिन से यार तबीयत ठीक नहीं थी और घर में भी काफी तबीयत वगैरह ठीक नहीं थी, तो ब्लॉग वगैरह नहीं बना पा। तुम्हारा नाम क्या है भाई? मेरा नाम ईश्वर है। ईश्वर, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्यों? ईश्वर, तुम्हारी जगह तो मंदिर में होनी चाहिए, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्योंकि ये भी मंदिर है। तुम क्या कर रहे हो? क्या कर रही हूँ? क्या कर रही हो? क्या कर रही हूँ? किससे बात कर रही हो? बैठी हुई हूँ। किससे बात कर रही हो? किससे बात कर रही हूँ? क्या है? किससे बात कर रही हो? ओए, ये भाग रहा है गोदी में से, बदतमीज सोएगा। देखो गाइस, आज इनका चौथा दिन है और देखो ये सो रहे हैं। इनमें से एक जो फीमेल है और तेज है, ये सोती कम है, जगती ज्यादा है, हमें भी परेशान करती है। और ये जो हमारा डॉगी है मेल, ये इसको कुछ भी कर लो जितना मर्जी, ये सोता ही रहता है। ये देखो गाइस, अच्छा है वैसे तो। अब इनका कैरी, क्या हुआ बेटा? आपके बच्चे कहीं नहीं जा रहे, यहीं पर है, परेशान मत हो। यही वो है, ये है डॉक्टर। देखो, देख रही हो? छोड़ दिया। हाँ हाँ, पिलाएंगे, अभी पिलाएंगे। चल ले जा। आज नहीं निकलेंगे ये, आज नहीं निकलेंगे ये। चल ले जा, दूध पिलाएंगे, ले जा। चलो। उई, गिर जाएगा। ले जा। चलो लेटो, लेट तो सही। लेटो, नहीं ले जा, ले जा, नहीं ले जा, ले जा, ले जा, यहाँ पे लेटो। चली लेटियो चैरी। ले जा। ठीक से लेटो, ठीक से लेटो। रुक जा। कैसे भी चल रहा है ये? कौन है ये? रुक तो जाओ यार, तसल्ली नहीं हो रही बिल्कुल भी। तो भाई शेप बनवाने तो कहीं बाहर जा नहीं सकते हम लोग, तो घर में ही शेप बनाने की कोशिश की है, बट फर्स्ट टाइम बनाई है, बहुत अच्छी है। क्या हो रहा है? ये बच्चे दूध पी रहे हैं, माँ को परेशान कर रहे हैं। परेशान कर रहे को परेशान कर हैं? अच्छा, चैरी भी तो परेशान करती है इनको। सो जाओ, अच्छा मेरे बच्चे को सीधी है, बहुत अच्छी है मेरी चैरी। देख कैसे बच्चे दूध पी रहे हैं, छोड़ ही नहीं रहे, छोड़ ही नहीं रहे।